अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मौजूद है हम न्यू मली राव सिंह MDA स्कीम 1 में। दोस्तों आज मैं आपको कंस्ट्रक्शन अपडेट देने के लिए आया हूँ। यहाँ पे एक जोड़ी है 400 गज़ की जो 150 फीट रोड पे मौजूद है, उसका काम जारी है। ये देखें, ये मेरा ख़्याल है 60 के 55 से 60 के मतलब 60 के नंबर्स हैं, 9 के सेक्टर 9 के। तो ये फार्म हाउस के सामने बन रही है जोड़ी। तो आप देख सकते हैं इसको, यहाँ पर ये मजबूत बुनियाद जो है एक बनाया जा रहा है। ये देखें सामने फार्म हाउस है और ये एक साइड पे, दूसरी साइड पे इसके सेक्टर 11 भी करीब पड़ता है। तो ये देखें 9 की जोड़ी है जो बन रही है 400 गज़ की। और दीगर दोस्तों को भी मैं कहूँगा जिनके प्लॉट बड़े हुए हैं और उनके पास वसाइल भी हैं तो वो ख़ुद थोड़ी बहुत कंस्ट्रक्शन करें। जिनके 2-4 प्लॉट हैं तो वो एक आध पर कंस्ट्रक्शन करें ताकि आपको रौनक दिखाई दे। बाकी आपको मैं आगे भी लेके चलता हूँ। सेक्टर 11 में आए मेरे साथ, ये देखें सेक्टर 11 में आ गए हम लोग और बहुत बेहतरीन प्यारा मौसम हो रहा है शाम का। और ये देखें सफाई सुथराई सेक्टर 11 में जारी है। और ये एक देखें घर बना हुआ है 200 गज़ में और दीगर भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं लोग। एक ये सामने बन रहा है, दूसरा ये देखें। तो आहिस्ता आहिस्ता पानी आपको मिल जाएगा सेक्टर 11 में। आप कंस्ट्रक्शन करने के लिए जो है आप उससे रब्ता कर सकते हैं। मज़ीद जो है आप ख़रीद व फ़रोख्त के लिए भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। सेक्टर पूरे MDA स्कीम 1 के किसी भी सेक्टर में ख़रीद व फ़रोख्त के लिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये देखें फार्म हाउस है और फार्म हाउस के बिल्कुल सामने मेरे पास प्लॉट मौजूद है 400 गज़ का और इसी लाइन में भी मौजूद है। आए मैं आपको बाहर भी लेके चलता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये खैबर गेट है, ये सेक्टर 11 का गेट है। तो यहाँ से अगर हम राइट पे जाते हैं तो बैरियर टाउन वाली साइड पे चले जाएंगे सुपर हाईवे पे। अगर हम लेफ़्ट पे जाएंगे यहाँ से तो फिर हम चले जाएंगे नेशनल हाईवे पे। ये सामने हम चले गए हैं, ये हम इस तरफ जा रहे हैं, ये बैरिया की तरफ।